हमें चैनल के साथ सॉलिड राउंड बार को वेल्ड करना है। तो अगर इस तरीके से वेल्डिंग करेंगे तो वो प्रॉपर मेथड नहीं होगी। इसके लिए हमें राउंड बार का डायमीटर मार्क करके वहाँ पर होल बना लेना है सी चैनल के अंदर, और होल बनाने के बाद उसे थोड़ा ग्राइंडिंग करके फिनिशिंग कर देना है। बाद में इसके अंदर राउंड बार को इस तरह से पूरा अंदर डाल लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर वेल्डिंग कर लेना है। यहाँ पर पूरी पेरीफेरी पर इस तरह से हम वेल्डिंग और शिपिंग कर लेंगे। ब्रश से बाद में सफाई भी कर लेंगे और बाद में हम अंदर भी इस तरह से वेल्डिंग कर लेंगे। तो ये हमारा प्रॉपर जॉइंट रेडी हो जाएगा। ये मजबूत जॉइंट हमारा तैयार।